कंप्रेसर हमारा ख़राब हो गया, ये बॉडी शो कर रहा है। तो बॉडी शो कर रहा है तो हम लोग कैसे चेक करेंगे कंप्रेसर बॉडी शो कर रहा है? इसका कंटिन्यू शो कर रहा है, लेकिन इसके साथ में बॉडी भी शो कर रहा है। इसका मतलब क्या होता है, इसका जो अंदर स्टार्टर होता है वो बॉडी में टच कर जाता है। अगर स्टार्टर बोलता है और नेचर टच कर जाता है, इसलिए बॉडी शो करते हैं। इसकी वजह से हमारा MCV ब्रेकर जो होता है गिर जाता है। तो हम लोग पहले बॉडी शो पहले टर्मिनल चेक करेंगे लीटर के, इसमें कंटिन्यूटी शो कर रहा है, ठीक है। लेकिन अभी देखेंगे बॉडी में भी शो कर रहा है। एक मिनट इधर देखो, ये देखिए वहाँ उधर देखो, ये बॉडी हमारा शो कर रहा है। देखिए यहाँ देखो, यहाँ देखो, ये देखिए। इसका कंप्रेसर मतलब है कि कंप्रेसर खराब हो गया। जब बॉडी शो करेगा तो इसका ब्रेकर हमेशा ट्रिप हो जाएगा। ट्रिप होने का मतलब है कंप्रेसर खराब है, इसको चेंज करना पड़ेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।